हेलो दोस्तों, आज मैं आपको लैपटॉप के मदरबोर्ड पे रैम इंस्टॉल करने का तरीका बताता हूँ। किस तरीके से रैम इंस्टॉल करते हैं लैपटॉप के अंदर। तो इसमें थोड़ा डिफरेंट तरीका होता है डेस्कटॉप से। तो रैम लगाने के लिए देखिए, ये रैम में कट होती है, ऐसे ही ये रैम स्लॉट में भी कट है। तो ये कट से कट मिला के इसको पहले ऊपर से इस तरीके से प्रेस करते हैं, डायरेक्ट नीचे से नहीं डालना होता है, ऐसे ऊपर से प्रेस करते हैं। प्रेस करने के बाद में इसको नीचे की तरफ दबा देते हैं और ये साइड में जो लॉक होते हैं वो लॉक ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। इस तरीके से हम आसानी से रैम इंस्टॉल कर सकते हैं। धन्यवाद।